सोचो अगर कई हफ्तों तक तुम्हें जमीन पर उतरने की जरूरत ही ना पड़े। ये कोई सपना नहीं है, एक असली पक्षी ऐसा करता है। इसका नाम है फ्रिगेट बर्ड। ये है आसमान का असली किंग। ये पक्षी हफ्तों तक हवा में ही रहता है, ना जमीन ना पानी, सिर्फ उड़ान। और सबसे शॉकिंग बात, ये उड़ते उड़ते सो भी जाता है। वैज्ञानिकों ने पाया कि ये अपने दिमाग का आधा हिस्सा सुलाता है और आधा हिस्सा जागता रहता है। मतलब एक आंख बंद और एक आंख खुली, और उड़ान भी चालू। ये पानी पर भी नहीं बैठ सकता, क्योंकि अगर इसके पंख गीले हो गए तो ये उड़ नहीं पाएगा। इसीलिए ये पूरा जीवन आसमान में ही गुजार देता है। तो अगली बार जब तुम आसमान देखो तो हो सकता है कोई पक्षी उड़ते उड़ते सो रहा हो। नेचर सच में नेक्स्ट लेवल है। थैंक यू एंड प्लीज लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर।